आज हम देखेंगे सैमसंग टॉप लोड वॉशिंग मशीन की सर्विसिंग घर पे कैसे करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें इसके फिल्टर को निकाल के अच्छे से ब्रश से क्लीन कर लेना है। उसके बाद हमें इसके पल्सेटर को खोलना है। पल्सेटर खोलने के लिए इसको ड्राइवर से इसको पहले ढक्कन हटा देना है और फिर 10 के टी से इसका बोल्ट खोल के इसको बाहर निकाल लेना है और फिर ब्रश मार के क्लीन कर लेना है। बाद हमें फिर इसके इनलेट फ़िल्टर को साफ़ करना है। फ़िल्टर साफ़ करने के पकड़ से इसके पकड़ के निकाल लेना है और ब्रश मार के क्लीन कर लेना है। वापस से जैसे खोले थे वैसे सब फिटिंग कर देंगे और आपके पास डिस्केलिंग पाउडर रहेगा। किसी भी प्रोग्राम पे वाटर लेवल फुल करके चालू कर देना और हो गई लो आपकी सर्विसिंग।